दोस्तों द ट्रैवल इंडिया आज आपको लेके जाने वाला है तीरथगढ़ वाटरफॉल, जो कि जगदलपुर से लगभग 35 किलोमीटर की दूरी पे स्थित है। दोस्तों ये वाटरफॉल बस्तर जिले के जगदलपुर शहर के अंतर्गत आता है। दोस्तों यहाँ पे आने के लिए आप बस, मोटरसाइकिल, स्कॉर्पियो इन सब से आप यहाँ पे आ जा सकते हैं। यह इलाका पूरी तरीके से जंगलों से घिरा है, इसलिए यहाँ पे जंगली पौधे और जंगली जानवर भी आपको देखने को मिल सकते हैं। वाटरफॉल में प्रवेश करने का शुल्क पर व्यक्ति 25 रुपये है और मोटरसाइकिल का 10 रुपये। बस, ट्रक का भी अलग अलग रेट है, आप देख के ही। तीरथगढ़ वाटरफॉल नीचे की ओर है, नीचे की ओर हम जाएंगे सीढ़ियों से जाने के बाद यहाँ से व्यू आपको दिख जाएगा तीरथगढ़ वाटरफॉल का। यहाँ का पानी एकदम साफ़ रहता है, इसलिए यहाँ का झरना दूध के जैसे सफ़ेद रहता है और बहुत ऊंचाई से लगभग 40 फीट से यह गिरता है। यहाँ हम लोग नीचे से जाएंगे सीढ़ियों के द्वारा। यह इलाका पूरी तरीके से पहाड़ियों वाला है, इसलिए यहाँ से इंद्रावती नदी का जल गिरकर तीरथगढ़ वाटरफॉल बनाता है। इस वाटरफॉल का पानी हर मौसम में साफ़ रहता है। अभी मैं बरसात के मौसम में आया हूँ, फिर भी यहाँ का पानी जो है वो साफ़ है, एकदम दूधिया जैसा, और ये लगभग 40 फीट ऊंचा है। इस वाटरफॉल को देखने के लिए हर साल लगभग हज़ारों की संख्या में यहाँ पे दर्शनीय आते हैं और यहाँ का लुत्फ़ उठाते हैं, मज़ा लेते हैं। यहाँ पे कुछ छोटे छोटे मंदिर है जिसमें गणेश जी की प्रतिमा रखी गई है, और ये आगे में एक छोटा सा मंदिर है, यहाँ पे भी गणेश जी की प्रतिमा है और शंकर जी की प्रतिमा है। और इस ओर भी एक शिवलिंग स्थापित किया गया है। ये शिवलिंग शंकर भगवान जी की शिवलिंग। थोड़ी आगे में ही कुछ पत्थरों पे पुरातात्विक कलाकृति की गई है। झरने के बीच ही एक टापू जैसा है, उस टापू के ऊपर एक छोटा सा मंदिर है, आप देख सकते हैं। इस मंदिर पे एक प्रतिमा है। प्रतिमा कौन किसकी है मुझे भी पता नहीं है, लेकिन बहुत अच्छी प्रतिमा है। यहाँ ऊपर से ही तीरथगढ़ वाटरफॉल का व्यू बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ ऊपर से देखने से ही बहुत अच्छा दिखता है, और इधर भी मस्त पहाड़ी है, खाड़ी। इस झरने का पानी हर मौसम में सच में साफ़ रहता है और दूधिया जैसा रहता है। चित्रकूट से ये बहुत ही बढ़िया है। चित्रकूट में पानी लगभग दिसंबर जनवरी के महीने में ही साफ़ हो पाता है, लेकिन यहाँ का पानी हर मौसम में इसी तरह से साफ़ रहता है और यहाँ पे आप नहा सकते हैं। बस थोड़ा सा रिस्की रहता है, लेकिन आप यहाँ पे नहा सकते हैं, लेकिन थोड़ा कम पानी है, गर्मी खाइएगा।
ऊपर से देख लेते हैं, जहाँ से ये पानी गिरकर जलप्रपात बनाता है वहीं से हम ऊपर से देखने आ गए हैं। थोड़ा रिस्की है, लेकिन हम यहाँ पे ऊपर आ चुके हैं देखने के लिए। लेकिन आप शायद ट्राई मत कीजिएगा, क्योंकि मैं रिस्क के साथ यहाँ ऊपर चढ़ा हूँ। ये मैं थोड़ा किनारे आ चुका हूँ, तो ये देख सकते हैं व्यू। फिलहाल यहाँ से पानी गिरकर जलप्रपात बनाता है और इधर हम आगे और जाएंगे। यहाँ ऊपर आप पहाड़ी से देख सकते हैं कितना अच्छा व्यू है पहाड़ियों का, और पूरी तरफ पेड़ पौधे हैं। दोस्तों यहाँ से सबसे मोटा पानी और बहुत ही ज़्यादा पानी यहाँ से गिरता है। मैं वाटरफॉल के सबसे बीच में हूँ, ऊपर से यहीं से ही पानी गिरकर जलप्रपात बनाता है। ये बीच है, थोड़ा और आगे जाएंगे तो उधर बहुत सा ज़्यादा पानी गिरता है। दोस्तों ये स्थान आपके घूमने के लिए बहुत ही अच्छा है। आप किसी भी मौसम में आइए, यहाँ पे घूमिए, बहुत ही अच्छा व्यू है। यहाँ का जलप्रपात देखिए। दोस्तों हम बस्तर जिले आए हैं, और बस्तर की कलाकृति की बात ना की जाए तो बहुत ही बुरा होगा। ये सब है बस्तर के आर्ट। यहाँ पे लकड़ियों पे अलग अलग कलाकृति उकेरी जाती है और बहुत ही सारे डिज़ाइन दिए जाते हैं। ये बस्तर आर्ट के नाम से जाना जाता है। दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा है। अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।